एक समय की बात है। घने जंगल में एक छोटा लेकिन बहादुर हिरण रहता था। बचपन से ही वो कमजोर था, इसलिए दूसरे जानवर उसका मजाक उड़ाते थे। लेकिन हिरण के पिता ने उसे सिखाया था कि ताकत शरीर में नहीं, हिम्मत में होती है। एक दिन जंगल में भीषण आग लग गई। सारे जानवर घबरा गए। कोई समझ नहीं पा रहा था कि क्या करें। तभी ये छोटा हिरण आगे आया और सबको सुरक्षित नदी की तरफ ले जाने लगा। उसकी तेज चाल और सही दिशा की पहचान की वजह से कई जानवर बच गए। उस दिन पूरे जंगल ने जाना कि असली वीरता आकार में नहीं, दिल में होती है।